अच्छा एक बात बताओ, हाँ। तुम सब बहुत पढ़े लिखे हो ना? हाँ हाँ। बताओ भारत कौन से देश में है? बताओ बताओ। ये दीदी कुछ दुनिया का ही है, इस दीदी को ये नहीं मालूम भारत कौन से देश में है। ये पूछ रही कि भारत कौन से देश में है। दीदी कुछ समझ, थोड़ा दिमाग का इस्तेमाल कर ले करो। भाई तू शादी क्यों नहीं कर लेता? क्या कर भाई, हमको लड़की पसंद नहीं होता। दादा इस उम्र में लड़की पसंद करने की जरूरत नहीं है, इसमें ताबूत पसंद करो, तो आपको कोई पसंद है।